ब्रोजेडेक्स सिर्फ खांसी के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। यह नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह ठंडक की अनुभूति भी पैदा करता है और गले की मामूली जलन से राहत देता है। ब्रोजेडेक्स सिर्फ भोजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधि में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, अपच, सूजन, उल्टी, दस्त, पेट दर्द, सिरदर्द, पसीना, त्वचा पर लाल चकत्ते, कंपकंपी और हृदय गति में वृद्धि है। इनमें से अधिकांश स्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा भी नींद का कारण बन सकती है। ब्रोजेडेक्स सिर्फ 4 दवाइयों का मिश्रण है: ब्रोमहेक्साइन, गुएफेनेसिन, मेंथोल और टर्बोटालाइन। ब्रोमहेक्सिन एक म्यूकोलिटिक है जो बलगम कफ को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। वाइफनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो वायुमार्ग स्राव की चिपचिपाहट को कम करके काम करता है और वायुमार्ग से उन्हें हटाने में मदद करता है।